Yes, good morning, students. As you know that we are doing chapter number 9, which is equation series. In previous class, we had done the introduction part of this chapter, equation series. After that, we had also done some examples which are related to exercise 9.2, and I had given you the exercise 9.2, right? So some questions are there which can be asked by the students. So I am doing those questions for you. That is, first is question number, let us see question number 10. Question number 10, what is question number 10? Exercise 9.2, question number 10. It says that if the sum of P terms of an AP is equal to sum of Q terms, then find the sum of first P plus Q terms. Sum of P terms of an AP is equal to sum of Q terms. That means SP is equal to SQ. SP is P by 2 2A plus P minus 1 into D is equal to SQ is Q by 2 2A plus Q minus 1 into D, right? But we have to get, this is given the sum of P terms is equal to sum of Q terms, and then we have to get the sum of first P plus Q terms. So sum of first P plus Q terms nikalne ke liye hame A aur D ki zarurat hogi. Ab dekhte hain ki hamare paas to ek hi equation hai, jabki A aur D do variables hain usme hum, तो इसी से ही हम इस तरह का कुछ निकालते हैं जिससे कि हमारे पास कुछ वैल्यू आ जाएगी. तो 2 से 2 कैंसिल आउट, तो इट इज 2ab प्लस p मल्टीप्लाई कर देंगे p स्क्वायर माइनस p इनटू d इज इक्वल टू 2aq प्लस q स्क्वायर माइनस q इनटू p, राइट? अब a वाले टर्म से एक तरफ ले लेते हैं, d वाले टर्म से एक तरफ. तो 2ap माइनस 2aq इज इक्वल टू q स्क्वायर माइनस q माइनस p स्क्वायर और प्लस p हो जाएगा और इनटू d, राइट? तो 2a टेक एज कॉमन, p माइनस q इज इक्वल टू, इट बिकम्स q स्क्वायर माइनस p स्क्वायर और माइनस 1 टेक एज कॉमन q माइनस p, राइट? एंड दिस इज d. So it can be written as 2p minus q is equal to, this is q minus p into q plus p and minus q minus p as it is, as it was, into d. Q minus p take as common, q minus p take as common, so this is q plus p minus 1 into d. Now 2a into p minus q is equal to minus take as common p minus q into q plus p minus 1 into d. This cancel out. So 2a is equal to minus gets multiplied by each term. So that is, it can be written as 1 minus p minus q into d. Let us see, this is equation number 1. So this is the value of 2a in terms of d, right? But we have to get the sum of P plus Q terms. So now sum of P plus Q terms. Now S P plus Q. So this can be written as P plus Q by 2 into 2A plus P plus Q minus 1 into D. Clear? Now yes, it is. Now S P plus Q terms. This is P plus Q by 2 to A plus P plus Q minus 1 into D. ठीक है, sum of n terms का formula हमने use किया. Sum of n terms is n by 2 to A plus n minus 1 into D. Clear? So that is P plus Q by 2 to A is replaced by this much. 1 minus p minus q into d ये रख देंगे,
और p प्लस क्यू माइनस वन इंटू डी, तो d ठीक है कॉमन, तो p प्लस क्यू बाय टू, दिस इज वन माइनस p माइनस क्यू प्लस p प्लस क्यू माइनस वन और इंटू डी, राइट। ये तो कैंसिल हो जाएगा पूरा, वन से वन कैंसिल, क्यू से क्यू कैंसिल, इससे ये जीरो आ जाएगा। p प्लस क्यू बाई टू इंटू जीरो, दिस बिकम्स जीरो। तो दैट मीन्स सम ऑफ p प्लस q टर्म्स इज जीरो। तो इट वॉज क्वेश्चन नंबर 10। नाउ वी हैव अनदर क्वेश्चन, जो डाउट्स पूछते हैं बच्चे, क्वेश्चन नंबर 11 आप खुद ही करेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए आप, क्वेश्चन नंबर 15, व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 15? यस, लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 15। फिफ्टीन्थ क्वेश्चन, फिफ्टींथ इज व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 15? दिस इज इफ ए टू द पावर एन प्लस बी टू द पावर एन, दिस इज गिवन बाय a to the power n plus b to the power n over a to the power n minus 1 plus b to the power n minus 1 is arithmetic mean between a and b. Between a and b. If this much is arithmetic mean between A and B, so then we have to get the value of N. We have to get the value of N. Right? So this is arithmetic mean between A and B. So A to the power N plus B to the power N upon A to the power N minus 1, B to the power N minus 1 is arithmetic mean between A and B, that is A plus B by 2. Or it can be written as 2a to the power n 2b to the power n is equal to, जब मैं a का इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना हो जाएगा, देखो a to the power n minus 1 और a से मल्टीप्लाई करेंगे तो a to the power n हो जाएगा, देखो a to the power n minus 1 multiplied by a to the power n minus 1 और plus 1 मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर साइड होगी, a to the power n इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो b a टू दी पावर एन माइनस वन और फिर b का इससे करेंगे तो a b टू दी पावर एन माइनस वन और प्लस b टू दी पावर n. अब ट्वाइस a टू दी पावर n माइनस a टू दी पावर n, इट इज a टू दी पावर n ट्वाइस b टू दी पावर n माइनस b टू दी पावर n, दिस इज b टू दी पावर n इज इक्वल टू b a टू दी पावर n माइनस वन प्लस a b टू दी पावर n माइनस वन. अब देख लेते हैं कि ए टू पावर एन कहां से कॉमन आ सकता है, इसमें से और इसमें से कम, तो इन दोनों टर्म्स को एक तरफ ले आते हैं और ए बी टू पावर एन माइनस वन और माइनस बी टू पावर एन, राइट। नाउ टेक ए टू पावर एन एज कॉमन, वन माइनस बी ए टू पावर माइनस वन और इसमें से बी टू पावर एन कॉमन ले लेते हैं, ए b to the power minus 1 और minus 1 आ जाएगा, तो this is a to the power n 1 minus b upon a और b to the power n a upon b minus 1, और a to the power n a minus b upon a और b to the power n a minus b upon a माइनस बी से माइनस बी कैंसिल हो जाएगा, a टू द पावर n माइनस वन इज इक्वल टू b टू द पावर n माइनस वन, ठीक है, और a अपॉन b टू द पावर n माइनस वन इज इक्वल टू वन, मैं इसको इस तरफ ले आया, तो a अपॉन b टू द पावर n माइनस वन
इट कैन बी रिटर्न एज ए अपॉन बी टू द पावर जीरो, ठीक है, क्योंकि किसी की पावर जीरो क्या हो जाती है, वन हो जाती है. तो इससे इक्वेट करेंगे तो एन माइनस वन इज इक्वल टू जीरो व्हिच इंप्लाइज एन इज इक्वल टू वन. दैट इज व्हाट वी हैव टू गेट द वैल्यू ऑफ एन, राइट. तो इट वॉज क्वेश्चन नंबर 15. नाउ वी हैव वन मोर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 इट इज. क्वेश्चन नंबर 16, नाउ आफ्टर दिस व्हाट इज 16th क्वेश्चन. सिक्सटीन्थ इज बिटवीन 1 and 31 M numbers have been inserted in such a way that the resulting sequence is an EP. This is important question, right? Ki between 1 and 31, M numbers have been inserted in such a way that the resulting sequence is an EP and the ratio of 7th and M minus 1th number is 5:9. Find the value of M. Let us see. Let M numbers, M numbers have been inserted now. Let M numbers between 1 and 31 are A1, A2, A3 and so on to AM. Right? According to the question, M numbers have been inserted between 1 and 31. So let us assume that A1, A2, A3, AM between these two. So therefore, when these numbers are between 1 and 31, therefore 1, A1, A2, A3 and so on to AM and 31 are in AP. AP होंगे, ठीक है, arithmetic mean है. तो इसमें कहा है ना कि M numbers have been inserted, the sequence is an AP. जब AP में given है कि this sequence is an AP. अब इसमें आप बता सकते हैं कि इसके कितने टर्म्स हैं, कितने टर्म्स हैं इसके अंदर. इसके अंदर देखो 1, 2, 3 मतलब, और M तो M टर्म्स ही हैं, 1 और 2 तो M प्लस 2 टर्म्स हैं इसके अंदर. सपोज इसके अंदर हम बोलते हैं कि 6 अर्थमेटिक मीन निकालो, तो 6 अर्थमेटिक मीन के लिए हमारे पास 6 + 2 = 8 टर्म हो जाता है. ऐसी जब M नंबर्स है तो M में 1 और 1 2 M प्लस 2, तो अकॉर्डिंग टू A M प्लस 2 जो M प्लस 12 टर्म है दैट इज 31. तो A प्लस M प्लस 2 माइनस 1 इंटू डी इज इक्वल टू 31. A के लिए तो हमारे पास 1 है ही फर्स्ट टर्म. M प्लस 1 इंटू डी इज इक्वल टू 31, तो D इज इक्वल टू 30 अपॉन M प्लस 1. Right, this is D. Now, according to the question, the ratio of 7th and M minus 1th number, according to the question, A7 upon AM minus 1 is equal to, this ratio is given by 5:9. Okay? अब A7 देखो, अब A7 क्या लग जाएगा, देखो A7 जैसे आप देख रहे हो कि A1 जो है इसका सेकंड टर्म है, A2 जो है वो थर्ड टर्म है, A3 जो है फोर्थ टर्म है, तो A7 कौन सा टर्म होगा, एट्थ टर्म. और एट्थ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A+70. तो दिस कैन बी रिटन एज A+70 अपॉन, ऐसे ही AM-1 कितना हो जाएगा, A+M-1 इंटू डी इज इक्वल टू 5.9. तो A तो हमारे पास 1 है, प्लस 7D के लिए हमारे पास ये निकाला हमने 30 अपॉन M प्लस 1 ओवर 1 प्लस M माइनस 1 इंटू 30 ओवर M प्लस 1.
or this is equal to 5 by 9, it is already given. Now take LCM. So this is m plus 1 plus 210 upon m plus 1 plus 30m minus 30 is equal to 5 by 9, right? Or it can be written as m plus 211 over 31m minus 29 is equal to 5 by 9. Now to cross multiply, you can get the value of m, right? तो ऐसे ही आप m की वैल्यूज के अंदर निकाल सकते हैं, right? Now we have another question, which is question number 18. जो भी बेटा इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं डिस्कस कर रहा हूं, और बाकी क्वेश्चंस आपने करने हैं. 18th क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, व्हाट इज 18th क्वेश्चन? The question says that the difference between any two consecutive interior angles of a polygon is 5 degree. So that means we have D is equal to 5 degree. And the smallest angle is 120 degree. Find the number of sides of a polygon. The difference between any two consecutive interior angles of a polygon. So as you know that टोटल यानी कि सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स, एज यू नो दैट सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन हैविंग साइड एन दैट इज गिवन बाय एन माइनस टू इंटू 180 डिग्री. ये तो आपको पता ही है, ये आपने 8th क्लास में किया हुआ है कि सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन हैविंग साइड एन. जैसे ट्रायंगल है, ट्रायंगल है तो एन की वैल्यू 3 है, तो 3 माइनस 2 1, 1 इंटू 180 डिग्री, तो सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स 180 डिग्री होता है. अगर 4 है, एन की वैल्यू 4 रखेंगे तो कितना हो जाएगा, 4 माइनस 2 2, 2 इंटू 180 360. तो इंटीरियर एंगल्स का सम क्वाड्रिलेटरल का क्या होता है, 360 होता है. ऐसे आप पेंटागन का निकालेंगे तो 5 रख देंगे, हेक्सागन का 6 रख देंगे, वो इंटीरियर एंगल्स का सम आता जाएगा आपके पास, ठीक है? तो दिस इज जनरल फॉर्मूला, सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन हैविंग साइड एन, दैट इज एन माइनस 220. अब इट इज ऑलरेडी गिवन दैट कि जो जो पहला एंगल है वो कितना है, 120 डिग्री का है, तो दैट इज ए, ए इज 120 डिग्री, और डी हमारे पास दिया हुआ है, तो एन बाय 2 सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स है ना, एन बाई 2, और वो कह रहा है कि एपी फॉर्म कर रहा है, जो भी इंटीरियर एंगल्स हैं पॉलीगन के वो एपी फॉर्म कर रहा है, जिसमें फर्स्ट एंगल आपके पास 120 डिग्री है और कॉमन डिफरेंस डी है, तो उनका सम जो है इसके इक्वल हो जाएगा, एन बाई 2 टू ए प्लस एन माइनस 1 इंटू डी इज इक्वल टू एन माइनस 2 इंटू 180. तो एन बाई 2 टू ए इज 120 प्लस एन माइनस 1 into d, d is 5 degree, is equal to n minus 2 into 180 degree, right? तो ये आ जाएगा हमारे पास n by 2, अब degree लिखने की जरूरत नहीं है, 240 plus 5n minus 5 is equal to n minus 2 into 180. तो this is n by 2, 5n plus 240 is equal to n minus 2 into 180. तो ये आ जाएगा 5n square plus 240n, इसको 2 से इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो 360n minus, sorry, 360n और 720, इस 2 का हमने इधर मल्टीप्लाई कर दिया, तो 360n और 2 is a 4, 180 into 4, that is 720. So it can be written as 5n square
प्लस 240 और माइनस 360, माइनस 120 हो जाएगा ना, माइनस 120 एन और प्लस 720 इसका टू जीरो, 5 कॉमन लेके एन स्क्वायर माइनस 5 टू जा 10 और 5 फोर जा 20, 5 टू जा 10 240 माइनस 360 120 ओके और प्लस 5 वन जा 5 और 5 फोर जा 20 5n और 240 अच्छा यहां पर माइनस नहीं किया, दैट इज 235 तो 235 माइनस 160n तो 235 125n और प्लस 720 तो n स्क्वायर माइनस 25 यस तो n माइनस 16 और n माइनस 9 n is equal to 16 and n is equal to 9. तो इसमें से कौन सा पॉसिबल है कि अगर मैं n की वैल्यू हम 9 पुट करते हैं, ठीक है, तो n is equal to 16 and n is equal to 9 और इसमें से अब चेक करते हैं कि whether those two are possible or not. Yes, तो you have to check whether इसमें 16 और 9 दोनों पॉसिबल है या नहीं है. तो इसके लिए हम चेक करते हैं कि इसका लास्ट एंगल निकाल लेते हैं. तो लास्ट एंगल व्हेन एन इज इक्वल टू 16 तो लास्ट एंगल क्या हो जाएगा, लास्ट एंगल एल इज इक्वल टू ए प्लस 16 माइनस 1 इंटू डी, तो ए इज 120, 15 इंटू डी के लिए कितना हमारे पास 5, 120 प्लस 75 तो 195 डिग्री आ गया, ठीक है. तो 195 डिग्री, देखो इंटीरियर एंगल 195 डिग्री नहीं हो सकता, देखो जो हमारे पास इंटीरियर एंगल है ना वो 180 से लेस होना चाहिए, तो ये तो 180 से भी ऊपर हो गया, तो ये इंटीरियर एंगल पॉसिबल नहीं है, विच इज नॉट पॉसिबल. Hence, n is equal to 9. तो 9 number of sides निकालने का, अगर आप last angle 9 निकालोगे तो 120 plus 9 minus 1 8, 8 5 जा 9 minus 1 8, 8 5 जा 40 और 120 plus 40 160 जो कि 180 से less आ जाएगा, right? तो इस वन n is equal to 9 is the solution. तो बेटा अब इससे related you have to do question number 2. You have to do question number 11 and 13, 12, 13, 14. You need to do these questions as well as. तो आपने बेटा ये जो questions हमने किए हैं वो तो करना ही है, उसके अलावा आपने ये questions भी आपने करके भेजने. I think that is more than enough for today's class, right? But till then, we'll see again you tomorrow. Till then, have a nice day.